चलिए कुछ दिल की बातें करते हैं आज आप लोगों के साथ। अनबॉक्सिंग तो चलती रहेगी, अनबॉक्सिंग तो करेंगे ही, लेकिन इससे पहले आप लोगों के हालचाल पूछना चाहती हूँ। कैसे हो आप लोग और आप लोगों के वहाँ गर्मी कैसी है? तो मैंने तो यहाँ पे गर्मी के लिए बहुत सारी शॉपिंग की है। आप लोग देख सकते हैं मीशो से मैंने ये ऑरेंज कलर का क्रॉप टॉप मंगवाया है, बढ़िया रिसीव हुआ है। आप भी जा सकते हैं इसके साथ और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके वहाँ कैसा वेदर है, गर्मी कैसी। 191 रुपीज़ में मुझे ये रिसीव हुआ है। क्वालिटी सो गुड, प्राइस का अकॉर्डिंग बहुत अच्छा है, वेरी गुड।